हेलो किड्स। स्वागत है मेरे प्यारे बच्चों आप सबका एक नए वीडियो में। तो प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में आप सभी को टुडे शेप के नाम बताएंगे और इन रंगों से कलर करके दिखाएंगे। तो चलिए मेरे प्यारे बच्चों, सबसे पहले इन सभी कलर के नाम जान लीजिए। ये है हमारे कलर। क्या है किड्स? कलर। ये है येलो कलर। येलो कलर। और ये है किड्स ग्रीन कलर। क्या है किड्स? ये है हमारा ग्रीन कलर। और ये है हमारा रेड कलर। ये है रेड कलर। ये क्या है किड्स? ये है ब्लू कलर। ब्लू कलर। पिंक कलर। पिंक कलर। ये है किड्स ब्लैक कलर। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, सबसे पहले इन सभी को हम ड्रॉ करेंगे और कलर के नाम जानेंगे। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, ड्रॉ करते हैं। फर्स्ट शेप है रेक्टेंगल। ये है रेक्टेंगल। ये है हेक्सागन। हेक्सागन। ये है हार्ट। क्या है प्यारे बच्चों? हार्ट। ये है क्लाउड। ट्राइपाजोइड। स्टार। स्टार। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, इन सभी को अंदर कलर को फिल करते हैं। ये है येलो कलर। येलो कलर। येलो कलर। क्या है किड्स? येलो कलर। येलो कलर। रेक्टेंगल। ये है ग्रीन कलर। ग्रीन कलर। ये है हमारा ग्रीन कलर। हेक्सागन। हेक्सागन। ग्रीन कलर। हेक्सागन। ग्रीन कलर। ये है रेड कलर। रेड कलर। हार्ट। रेड कलर। रेड कलर। हार्ट। ये है ब्लू कलर। ब्लू कलर। ये है ब्लू कलर। ब्लू कलर। क्लाउड। ब्लू कलर। ये है पिंक कलर। क्या है प्यारे बच्चों? ये है पिंक कलर। ये है पिंक कलर।
क्या है किड्स? ये है पिंक कलर, पिंक कलर। ट्राइपाजोइट। ये है ब्लैक कलर। क्या है किड्स? ये है ब्लैक कलर। स्टार। ये है हमारा ब्लैक कलर, ब्लैक कलर। स्टार। हेलो किड्स, एक बार फिर से टुडे शेप के नाम जानते हैं। रेक्टेंगल, हेक्सागन, हार्ट, क्लाउड, ट्राइपाजॉइड, स्टार।